हेलो दोस्तों, मैं प्रांशु गामी हूँ और मैं आज आपको मेरी रिमोट कंट्रोल लेगो कार के बारे में बताने वाला हूँ। तो ये मैंने एक रिमोट कंट्रोल लेगो से मैंने एक रिमोट कंट्रोल कार बनाई है और ये बहुत ही यूनिक आइडिया है क्योंकि ये मैंने ओल्ड आरसी टॉय के डीसी मोटर से बनाया है। और आप जानते ही होंगे कि लेगो अपनी खुद की मोटर्स बनाती है और वो मोटर्स मुझे लगा बहुत कॉस्टली होती है, तो मैंने सोचा कि मैं खुद ही अपने लेगो का मॉडल बनाऊं। तो मैंने इसमें जो लेगो के पार्ट्स यूज़ किए हैं वो इन मॉडल नंबर 42057 और मॉडल नंबर 42073 से बनाया है। इनके सब पार्ट्स मिलाकर मैंने ये कार बनाई है। तो इसमें जो एक सर्किट बोर्ड है जो मैंने यहाँ फिक्स किया। तो अब मैं आपको इसकी कार की डिटेल के बारे में बताता हूँ। इसमें फीचर्स भी बहुत सारे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी ग्राउंड क्लियरेंस, जैसे कि ग्राउंड क्लियरेंस मेरी 1 उंगली बराबर है। और इसमें यहाँ मेरा सस्पेंशन लगा है जो 2 स्प्रिंग में है। 2 स्प्रिंग है यहाँ आपको दिख रही होगी 2 स्प्रिंग, ये यहाँ पर ऐसे जो कंप्रेस हो पाती है। यहाँ ये मेरी बैक मोटर है जो मैंने ये सब जो मोटर्स है ना, जो फ्रंट एंड बैक मोटर्स एंड लेफ्ट एंड राइट मोटर्स, मैंने इनको ना एक ओल्ड आरसी टॉय में से ही लिया है। ये सर्किट बोर्ड मैंने ओल्ड आरसी टॉय में से लिया है और ये जो मोटर है ये मैंने उसी आरसी टॉय में से लिया है जिसका मैंने सर्किट लिया है। और ये मैंने मोटर दूसरी आरसी टॉय में से लिया है। और मैंने इसमें यहाँ एक डेकोरेशन के लिए यहाँ थोड़ा सा एक सीट बना दी है, एक सीट है और मैंने इसमें लेगो का ह्यूमन बिठा दिया है। और मैं इसमें यहाँ पर एक गन भी है जिसको आप शूट करना चाहते हो तो शूट कर सकते हैं। इस बटन को प्रेस करते हैं तो वो ये बुलेट रहती है, इसको वापस की जगह पर फिक्स कर देते हैं। तो इसको आप ऊपर नीचे जहाँ भी शूट करना है उसके हिसाब से कर सकते हैं। और इससे ज़्यादा लगती भी नहीं है, कुछ मतलब लगती नहीं है इसको इससे। और इसमें फ्रंट लाइट्स हैं, 2 लाइट्स जो मैं चला के भी दिखाऊंगा। और बैक भी 2 रेड लाइट्स हैं। तो इसमें मैंने एक पावर बैंक, USB पावर बैंक लिया है जिसका आउटपुट है 5 वोल्ट 1 एम्पियर एंड स्टोरिंग कैपेसिटी है 3000 मिली एम्पियर। और इसमें एक बटन भी है जिसको आप ऑन करते हो तो ये येलो लाइट आती है। तो ये मैंने एक USB ली है जो काफ़ी लॉन्ग बड़ी थी, तो मैंने उसको यहाँ रैप किया है। तो मैंने इस फोटो के लिए इस पावर बैंक के लिए मैंने एक स्पेशल जगह बनाई है, यहाँ उसको यूँ फिक्स कर सकते हैं हम। और ये USB हम यहाँ ऐसा लगा देंगे। अब जब ऑन करना है तो इस बटन को दबा देंगे। तो ये मेरा रिमोट भी है, इसमें मैंने बैटरी लगाई है, 1.2 वोल्ट की बैटरी लगाई है मैंने। और ये 1.2 वोल्ट्स की बैटरी। तो इसको हम लगा के और डाल देते हैं। और इसका एंटेना जिसको हम निकाल सकते हैं, उसके बिना भी ये चलती है, ऐसा नहीं है। और ये जो एक आपको एक पत्ती दिख रही है ना, ये ऐसा रेक्टेंगुलर, ये भी उसका इस कार का एंटेना है। उसको मैंने यहाँ मेन सर्किट बोर्ड विदाउट एंटेना भी ये वर्क करता है। और आप मैंने इसको स्क्रू से जोड़ा है अंदर यहाँ सर्किट बोर्ड पर। अगर आप बिना एंटेना के भी चलाओगे तो रेंज कम हो जाएगी, तो इसको भी बिना एंटेना के चला सकते हैं। और रेंज ज़्यादा रखने के लिए मैंने इसमें एंटेना फिक्स किए हैं। तो अब इसको ऑन करके चलाते हैं करके, जैसे आगे और पीछे, आगे पीछे। तो जब आगे चलाते हैं तब इसमें आगे की लाइट्स होती है और पीछे चलाते हैं तो
तो ऐसा आता है। और ये जो टायर होता है, जब आप इसको हवा में चलाते हो तो ये 900 RPM पर घूमता है, और जब आप इसको ग्राउंड पर चलाते हो तो 360 RPM पर घूम के ये काफ़ी फास्ट स्पीड में जाता है। तो चलो अब इसको चला के देखते हैं। तो अब हम इसका ग्राउंड टेस्टिंग कर रहे हैं। और इसमें एक और चीज़ है जिसमें अगर ये मोटर जो है ना, अगर ये कुछ ज़्यादा ही करंट ड्रॉ करती है तो ये ग्रीन लाइट जो यहाँ पावर बैंक शो कर रहा है वो रेड में कन्वर्ट हो जाता है। तो उससे इंडिकेट हो जाता है कि मोटर उसमें या तो इसमें बैटरी नहीं बची है या ये मोटर कुछ ज़्यादा ही करंट ड्रॉ करने लग गई। तो चलो अब एक और टेस्ट करने के लिए लेके जाते हैं इसको। मैंने सब लेगो के पार्ट्स यहाँ पूरा मिला के रखा है। ये मोटर कुछ ज़्यादा ही बड़ी है तो इसको कहीं हम रख देते हैं। तो ये अब इसको चला के देखें कैसी चलती है इसके अंदर, या मतलब ये जा पाती है या नहीं। ओह गॉड, लफ मैस कर देती है। अच्छा चल जाती है अंदर। चलो यहाँ चलते हैं। वाह, सुपर कूल, बहुत बढ़िया, अमेजिंग। एक रैंप पर लेके जाएंगे हम, मेरे कार अभी वहाँ है और रैंप वहाँ हमने प्लेस किया है उधर, वहाँ पर अब हम इसको रैंप पर लेके जाएंगे वापस। Thank you for watching. Please like and subscribe my channel.